दाना किसान और बादशाह एक दफ़ा का जिक्र है कि एक छोटे से गांव में एक मेहनती और होशियार किसान हाँस रहता था वो सुबह से शाम तक काम करता और दिन के अख्ताम पर चार आने कमाता सारा दिन काम करने के बाद घर जाते हुए रास्ते में वो खुद से एक अजीब बात बार बार दोहराता एक आना खाने के लिए एक उधार देने के लिए एक वापस करने के लिए और एक दरिया में फेंकने के लिए ये बात गाँव के लोगों के लिए एक मोमा बन गई थी सब हैरान थे कि हांस की इस बात का मतलब किया है मगर किसी को जवाब नहीं मिलता था सब हांस से इस बात का मतलब पूछते लेकिन हांस किसी को ना बताता और यही बात दोहराते हुए अपने घर चला जाता एक दिन बादशाह को नौराड जो अपनी सल्तनत का जायज़ा लेने निकला था हांस के गांव से गुज़रा हांस वही बात दोहरा रहा था हाँस की बात सुनकर बादशाह रुक गया और हैरानी से पूछा अरे भाई ये क्या कह रहे हो एक खाने के लिए एक उधार देने के लिए एक वापस करने के लिए और एक दरिया में फेंकने के लिए इसका मतलब किया है हास ने अदब से झककर कहा जहां पना मैं बता सकता हूं, मगर ये ज़रा अजीब सी बात है वदा करें कि अब नाराज़ नहीं होंगे बादशाह ने मुस्करा कर कहा मैं वदा करता हूं, बताओ हास ने कहा जहाँ पना मैं एक आना अपने और अपनी बीवी के खाने पर खर्च करता हूं एक से अपने बच्चों की परवरिश करता हूं वो मुझे बदला देंगे यानी जब मैं बूढ़ा हो जाऊं और काम करने के काबिल नहीं रहूंगा तो वो मेरी ख़िदमत करके मुझे वापस कर देंगे एक अपने वालिद को वापस करता हूं क्योंकि उन्होंने मेरी परवरिश की इस तरह जो कुछ पहले वक्तों में उन्होंने मेरे लिए किया इसका कर्ज उतारता हूं और एक खैरात कर देता हूं जिसके लिए इस दुनिया में किसी इनाम की उम्मीद नहीं रखता बादशाह को नौराड ये सुनकर बहुत खुश हुआ लेकिन फिर संजीदा हो गया इसने हाथ से कहा ये बात किसी को मत बताना ये एक जबरदस्त पहली है याद रखो तुम ये राज किसी को इस वक्त तक नहीं बता सकते जब तक तुम मेरी शक्ल एक सौ बार ना देख लो अगले ही दिन बादशाह को नौराड ने अपने दरबार में वजीरों को बुलाया और उन्हें यह पहली सुनाई ये चैलेंज है जो उसका जवाब देगा इसे इनाम मिलेगा वुजरा ने दरबार से बाहर आकर बहुत सोचा लेकिन किसी की समझ में ये पहली ना आई इनमें से एक वजीर गॉड बहुत समझदार था इसने सोचा कि इस मसले को हल करने का सबसे आसान तरीका यही है कि किसान हांस से ही पूछ लिया जाए अगले दिन गौडफरे हांस के पास आया और कहा मुझे इस पहली का जवाब बताओ हांस ने शरारत से मुस्कुराते हुए कहा जहां पना ने मुझे मना किया है मैं नहीं बता सकता गौड फरे ने चालाकी से कहा अगर तुम मुझे ये राज बता दो तो मैं तुम्हें सो सोने के सके दूंगा ये सुनकर हांस ने कुछ सोचा और कहा सो सोने के सके ये तो बड़ी बात है है लेकिन वदा करें कि आप बादशाह को कुछ नहीं बताएंगे गौटफरे ने फौरन सके निकाले और हांस को दे दिए हांस ने एक एक करके तमाम सके तसल्ली से देखे और फिर पहली का राज बता दिया गौड फरे खुशी खुशी दरबार वापस गया दरबार में गौडफरे ने बादशाह कॉनराड को पहली का जवाब सुनाया बादशाह हैरान रह गया और सोच में पड़ गया ये तुम्हें कैसे मालूम हुआ बादशाह को शक हुआ कि हांस ने ही गौड फरे को बताया है बादशाह ने फौरन हांस को दरबार में बुलाया और सख्त लहजे में कहा मैंने तुमसे से किया कहा था मैंने मना किया था कि जब तक तुम मेरी शक्ल एक सौ बार ना देख लो किसी को राज ना बताना फिर तुमने ऐसा क्यों किया हांस ने नहायत सुकून से कहा जहाँ पनाह मैंने आपकी हुक्म उदूली नहीं की है मैंने एक सौ सो सोने के सके लिए और हर सके पर आपकी तस्वीर देखी इस तरह मैंने आपकी शक्ल सौ बार देख ली तब जाकर मैंने पहली का जवाब दिया बादशाह को नौराड ये सुनकर पहले हैरान रह गया फिर ज़ोरदार कह कहा लगाया तुम वाकई बहुत होशियार और समझदार हो तुम्हारी अक्ल को सलाम है बादशाह को नौराड ने न सिर्फ हाँस को वो एक सौ सके रखने की इजाज़त दी बल्कि मजीद एक सौ सके और इनाम के तौर पर कीमती तहफ भी दिए इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि हाजिर दिमागी और होशियारी से मुश्किल मसाइल को आसानी से हल किया जा सकता है वालदेन और बच्चों के हकूक़ की अदायगी और अपने पैसों को अक्ल से ख़र्च करना एक अच्छे इंसान की निशानी है सच्चाई और दयानतदारी हमेशा इंसान को इनाम और इज्ज़त दिलाती है